हम प्रार्थना करेंगे। जब हम प्रार्थना करते हैं तो कबूली के कन्फेशन के शब्द होते हैं, हमने इसे मुंह से बोलना है। अगर हम हिंदी भाषा में बोलना चाहते हैं हम हिंदी भाषा में बोल सकते हैं, इंग्लिश में बोलना चाहते हैं ये शब्दों को तो इंग्लिश में बोल सकते हैं, इन्हीं शब्दों को हम अपनी भाषा में समझ के साथ बोलना चाहते हैं वैसे कर सकते हैं, लेकिन हमने इसे मुंह से बोलना बेहद ज़रूरी है। ब्लेसेड फादर, आई थैंक यू फॉर द होली स्पिरिट हु लिव्स विद इन मी, मेकिंग मी एन एबल स्टीवर्ड and minister of the mysteries of Christ. I take advantage of the opportunities I have today. I preach Christ to those whom you have ordained to receive salvation through me. They are turned from darkness to light and established in your righteousness. In Jesus' name, Amen. धन्य हो पिता, मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ पवित्र आत्मा के लिए जो मेरे अंदर रह रहा है, वही मुझे योग्य बनाता है प्रबंधक होकर और मसीह के रहस्यों का सेवक होकर मैं इसका लाभ उठाता हूँ जो अवसर आज मेरे पास है कि मैं प्रचार कर सकूँ मसीह का उन लोगों को जिनके लिए ये उद्धार ग्रहण करना आज बोल दिया गया है, रचना कर दिया गया है मेरे द्वारा। वह अंधकार में से मुड़कर ज्योति में आ रहे हैं और धार्मिकता में, परमेश्वर के धार्मिकता में, तेरी धार्मिकता में स्थापित हो रहे हैं, यीशु के नाम में आमेन। आज मनन करने के लिए जो वचन है, 1 Corinthians 9:16, Acts 17:22-34। आज मनन करने के लिए, मेडिटेट करने के लिए जो वचन मिला है, पहले कुरंथियों की पत्री 9:16, प्रेरितों के काम 17:22-34 तक। हम इंग्लिश में पढ़ेंगे किंग्स जेम्स वर्शन में से, हिंदी में पढ़ेंगे BSI बाइबल में से। 1 Corinthians 9:16, किंग्स जेम्स वर्शन में से पढ़ेंगे। फॉर दो आई प्रीच द गॉस्पल आई हैव नथिंग टू ग्लोरी ऑफ, फॉर नेसेसिटी इज लेड अपॉन मी, ये वो इज अनटू मी इफ आई प्रीच नॉट द गॉस्पल। इसी वचन को हम हिंदी में पढ़ेंगे BSI बाइबल में से, पहले कुरंथियों की पत्री 9:16। यदि मैं सुसमाचार सुनाऊं तो मेरे लिए कुछ घमंड की बात नहीं, क्योंकि वह तो मेरे लिए अवश्य है। यदि मैं सुसमाचार न सुनाऊं तो मुझ पर हाय। और एक बार पढ़ेंगे पहले कुरंथियों की पत्री 9:16। यदि मैं सुसमाचार सुनाऊं तो मेरे लिए कुछ घमंड की बात नहीं, क्योंकि यह तो मेरे लिए अवश्य है। यदि मैं सुसमाचार न सुनाऊं तो मुझ पर हाय। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू अब्बा फादर। Acts 17:22-34 तक पढ़ेंगे किंग्स जेम्स वर्शन में से। देन पॉल स्टूड इन द मिडस्ट ऑफ मार्स हियर एंड सेड, ये मेन ऑफ एथेंस
I perceive that in all things ye are too superstitious. For as I passed by and beheld your devotions, I found an altar with this inscription, to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship. Him declare I unto you, God that made the world and all things therein, saying that he is Lord of heaven and earth, dwelt not in temples, but temples made with hands, neither is worshipped with men's hands, as though he needed anything, seeing he giveth to all life and breath and all things, and hath made of one blood all nations of men for to dwell on all the face of the earth, and hath determined the times before appointed and the bounds of their habitation, that they should seek the Lord, if haply they might feel after him and find him, though he be not far from every one of us. For in him we live and move and have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also his offspring. For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold or silver or stone, graven by art and man's device, and the times of this ignorance God winked at, but now commanded all men everywhere to repent, because he hath appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he hath raised him from the dead. And when they heard of the resurrection of the dead, some mocked, and others said, we will hear thee again of this matter. So Paul departed from among them, howbeit certain men clave unto him, and believed, among the which was Dionysius the Areopagite, and a woman named Damaris, and others with them. प्रेरितों के काम 17 अध्याय 22 वचन से 34 वचन पढ़ेंगे। तब पौलुस ने अरियोपगोस के बीच में खड़े होकर कहा, हे एथेंस के लोगों, मैं देखता हूँ कि तुम हर बात में देवताओं के बड़े मानने वाले हो, क्योंकि मैं फिरते हुए जब तुम्हारी पूजने की वस्तुओं को देख रहा था, तो एक ऐसी वेदी भी पाई जिस पर लिखा था, अनजाने ईश्वर के लिए, इसलिए जिसे तुम बिना जाने पूजते हो, मैं तुम्हें उसका समाचार सुनाता हूँ। जिस परमेश्वर ने पृथ्वी और उसके सब वस्तुओं को बनाया, वह स्वर्ग और पृथ्वी का स्वामी होकर हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता, न किसी वस्तु की आवश्यकता के कारण मनुष्यों के हाथों की सेवा लेता है, क्योंकि वह स्वयं सबको जीवन और श्वास और सब कुछ देता है। उसने एक ही मूल से मनुष्यों की सब जातियां सारी पृथ्वी पर रहने के लिए बनाई हैं, और उनके ठहराए हुए समय और निवास को सीमाओं को इसलिए बांधा है कि वे परमेश्वर को ढूंढे, कदाचित उसे टटोल कर पाए, तो भी वह हम में से किसी से दूर नहीं, क्योंकि हम उसी में जीवित रहते और चलते फिरते और स्थिर रहते हैं। जैसा तुम्हारे कितने कवियों ने भी कहा है, हम तो उसी के वंशज हैं। अतः परमेश्वर का वंश होकर हमें यह समझना उचित नहीं कि ईश्वरत्व सोने या रुपए या पत्थर के समान है, जो मनुष्य की कारागिरी और कल्पना में गढ़े गए हो। इसलिए
परमेश्वर ने अज्ञानता के समयों पर ध्यान नहीं दिया, पर अब हर जगह सब मनुष्यों को मन फिराने की आज्ञा देता है, क्योंकि उसने एक दिन ठहराया है जिसमें वह उस मनुष्य के द्वारा धर्म से जगत का न्याय करेगा जिसे उसने ठहराया है और उसे मरे हुओं में से जिलाकर यह बात सब पर प्रमाणित कर दी है। मरे हुओं के पुनरुत्थान की बात सुनकर कुछ तो ठट्टा करने लगे और कुछ ने कहा, यह बात हम तुझसे फिर कभी सुनेंगे। इस पर पौलुस उनके बीच में से निकल गया, परंतु कुछ मनुष्य उसके साथ मिल गए और विश्वास किया, जिनमें दियोनुसियुस जो अरियुपगुस का सदस्य था और दमरिस नामक एक स्त्री थी और उनके साथ और भी लोग थे। हम और एक बार पढ़ेंगे प्रेरितों के काम 17 अध्याय 22 वचन से 34 वचन तक। तब पौलुस ने अरियुपगुस के बीच में खड़े होकर कहा, हे एथेंस के लोगों, मैं देखता हूँ कि तुम हर बात में देवताओं के बड़े मानने वाले हो, क्योंकि मैं फिरते हुए जब तुम्हारी पूजने की वस्तुओं को देख रहा था तो एक ऐसी वेदी भी पाई जिस पर लिखा था अनजाने ईश्वर के लिए, इसलिए जिसे तुम बिना जाने पूजते हो मैं तुम्हें उसका समाचार सुनाता हूँ। जिस परमेश्वर ने पृथ्वी और उसके सब वस्तुओं को बनाया वह स्वर्ग और पृथ्वी का स्वामी होकर हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता, न किसी वस्तु की आवश्यकता के कारण मनुष्यों के हाथों की सेवा लेता है, क्योंकि वह स्वयं ही सबको जीवन और श्वास और सब कुछ देता है। उसने एक ही मूल से मनुष्यों की सब जातियां सारी पृथ्वी पर रहने के लिए बनाई है और उनके ठहराए हुए समय और निवास के सीमाओं को इसलिए बांधा है कि वे परमेश्वर को ढूंढे, कदाचित उसे टटोल कर पाए तो भी वह हम में से किसी से दूर नहीं, क्योंकि हम उसी में जीवित रहते और चलते फिरते और स्थिर रहते हैं, जैसा तुम्हारे कितने कवियों ने भी कहा है, हम तो उसी के वंशज हैं। अतः परमेश्वर का वंश होकर हमें यह समझना उचित नहीं कि ईश्वरत्व सोने या रुपए या पत्थर के समान है, जो मनुष्य की कारीगरी और कल्पना से गढ़े गए हो। इसलिए परमेश्वर ने अज्ञानता के समयों पर ध्यान नहीं दिया, पर अब हर जगह सब मनुष्यों को मन फिराने की आज्ञा देता है, क्योंकि उसने एक दिन ठहराया है जिसमें वह उस मनुष्य के द्वारा धर्म से जगत का न्याय करेगा जिसे उसने ठहराया है और उसे मरे हुओं में से जिलाकर यह बात सब पर प्रमाणित कर दी है। मरे हुओं के पुनरुत्थान की बात सुनकर कुछ तो ठट्टा करने लगे और कुछ ने कहा, यह बात हम तुझसे फिर कभी सुनेंगे। इस पर पौलुस उनके बीच में से निकल गया, परंतु कुछ मनुष्य उसके साथ मिल गए और विश्वास किया, जिनमें दियोनुसियुस जो अरियुपगुस का सदस्य था और दमरिस नामक एक स्त्री थी और उनके साथ और भी लोग थे।